हम इस वीडियो में जानेंगे अमरूद खाने से हमारी त्वचा पर क्या फायदा होता है। अमरूद खाने से चेहरे पर नेचुरल ग्लो लाने में मदद होती है, क्योंकि अमरूद में विटामिन सी भरपूर मात्रा में उपस्थित होता है। संतरे की तुलना में अमरूद में 4 गुना ज्यादा विटामिन सी होता है। इस वजह से यह हमारी सेहत के साथ साथ हमारी सुंदरता को भी बनाकर रखता है। तो अमरूद खाने से हमारी त्वचा झुर्री रहित रहती है और लंबे समय तक युवा और जवा रहती है। तो हमें अमरूद का सेवन करना ही चाहिए।